और अब देते हैं फुल थ्रॉटल एंड चेक कराते हैं आपको। नॉर्मल रेस के ऊपर कुछ ऐसा साउंड आ रहा है एंड अब देखते हैं इसके ऊपर थोड़ा सा थ्रॉटल। तो हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज के व्लॉग की शुरुआत कर रहे हैं हम अपनी दोनों राइडर के साथ। और आज की वीडियो के अंदर हम करेंगे दोनों बाइक्स का साउंड कंपैरिजन। तो आप लोग सोच रहे होंगे साउंड कंपैरिजन कैसे होगा, दोनों बाइक्स के अंदर तो एग्जॉस्ट लगा हुआ है। तो आप लोगों को मैं बता देता हूं कि जो डेविल की जो बाइक है उसके अंदर जो एग्जॉस्ट लगा हुआ है वो कटवा के लगवा रखा है और मेरे वाली रेडर के अंदर लगा हुआ है फुल सिस्टम। तो आज का हम कंपेरिजन वही करने वाले हैं कि जो कस्टम है और जो फुल सिस्टम है उन दोनों के अंदर साउंड का कितना डिफरेंट आता है, और डीबी कलर लगा के भी आपको साउंड सुनाएंगे। तो वीडियो के अंदर बने रहिएगा एंड चलिए चेक करते हैं दोनों बाइक्स का साउंड। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये जो अपने डेविल की बाइक है इसके अंदर जो एग्जॉस्ट लगा हुआ तो एक्रोपोविक का है, बट ये आप लोग यहाँ से देखोगे तो ये कटवा के लगवा रखा है। तो कुछ ऐसा लुक इसका आ रहा है दिखने में। एंड पहले आपको साउंड चेक करवाते हैं इसका, क्योंकि इसके अंदर साउंड जो है वो कम ही आएगा। एक्चुअली जो कैटलिक कन्वर्टर जो है वो यहाँ पे लगा हुआ है, ये देखो जो ओरिजिनल बैंड पाइप होता है वो वैसा का वैसा ही पड़ा है। तो पहले एक बार इसका साउंड चेक करवाते हैं आपको। तो ये साउंड है नॉर्मल रेस के ऊपर, अभी बाइक है नॉर्मल रेस के ऊपर कुछ ऐसा साउंड आ रहा है एंड अब देखते हैं इसके ऊपर थोड़ा सा थ्रॉटल। ये साउंड था अपने कस्टम एग्जॉस्ट का जो कि कटवा के वेल्डिंग करवा रखा है, उसका ये साउंड है। एंड ईयरफोन ज़रूर लगाना, तभी आपको साउंड का जो है वो फ़र्क दिखेगा। एंड अब मैं चेक करवाता हूँ अपने वाली बाइक का। एंड ये आप देख सकते हो इसकी फुल सिस्टम एग्जॉस्ट की जो फिटिंग है, ये देखो ये जो है पूरा फ्री फ्लो हो रखा है अपना, यहाँ से कोई भी कैटलिक कन्वर्टर नहीं है इसके अंदर। एंड अभी जो है डीबी कलर इसका भी हमने निकाल रखा है, ये देखो डीबी कलर है नहीं। तो चलिए इसका भी साउंड चेक कराते हैं आपको। एंड ये है नॉर्मल रेस के ऊपर एंड चेक कीजिए। और अब देते हैं फुल थ्रॉटल एंड चेक कराते हैं आपको। तो गाइस एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा आपको। एंड ईयरफोन ज़रूर से लगा लेना, तभी आपको जो साउंड का कंपैरिजन है वो पता चलेगा। एंड अब लगाते हैं डीबी कलर, और डीबी कलर के साथ आपको साउंड सुनाते हैं कि कैसा साउंड आता है। तो फ्रेंड्स, हमने इसका डीबी कलर जो है वो लगा दिया है। डीबी कलर लगाने के बाद देख लीजिए कुछ ऐसा दिखता है एग्जॉस्ट। एंड अब सुनाते हैं आपको डीबी कलर के अंदर साउंड। ईयरफोन ज़रूर लगा लेना, हेडफोन जो भी आपके पास हो। ये साउंड जो भी आपने सुना ये तो था अपना कस्टम एग्जॉस्ट का। डीबी कलर विद डीबी कलर दोनों के अंदर मैंने आपको साउंड सुना दिया है। एंड अब सुनाते हैं अपने वाली बाइक का डीबी कलर लगा के कि कैसा साउंड आता है उसके अंदर। तो फ्रेंड्स, ये अपना डीबी कलर जो है बाइक के अंदर लग चुका है, और डीबी कलर लगने के बाद अब कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। एंड चलिए फाइनल करते हैं अपनी बाइक को स्टार्ट। तो गाइस ये था कुछ ऐसा साउंड अपनी बाइक का। एंड ये देखो दोनों बाइक अपनी यहाँ पे लगी हुई खड़ी है।
तो कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताने कि कैसा लगा साउंड। एंड नेक्स्ट वीडियो आपको देखने को मिलेगी, वो मिलेगी अपनी बाइक की फुल डिटेल वीडियो कि मैंने उसके अंदर क्या क्या इंस्टॉल करवा रखा है एंड कौन कौन से पार्ट्स जो है वो डलवा रखे है। एंड डेविल भाई ने अपना जो ये देखो वाइज़र है आगे वाला कुछ इस तरीके का करवा रखा है। एंड दोनों बाइक्स का लुक एक बार आप लोग देख लीजिए, कुछ ऐसा लुक आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये लास्ट है अपना, जो कि दोनों बाइक्स जो है वो एक साथ स्टार्ट करते हैं। दोनों का डीबी कलर जो है वो निकाल रखा है एंड चेक करते हैं साउंड। तो दोनों बाइक्स का कुछ ऐसा साउंड आ रहा है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आई होप कि आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आई हो और चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टाटा बाय बाय, टेक केयर।